दोस्तों, गुड मॉर्निंग। अभी सुबह के 8:30 बज चुके हैं। अभी हम जा रहे हैं बाइक सही कराने। बाइक में प्रॉब्लम होंगे तो देखते हैं, बाइक को सर्विस कराने आते हैं। तो चलिए चलते हैं बाइक को लेके सर्विस कराने के लिए। बहकी सभी जुबां है, हम हैं हजारों में। अब की कमी जरा है, हर चीज खास है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सकी तो रबा है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सके ऐसी जीत। अब चाहे जिंदगी ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी है। रास्ता ऊपर खावर है, सहनी हमें सजा है, हम हैं बाजारों के। सबकी नजर यहाँ है, हर चीज राज है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सके तो रबा है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सके ऐसी जीत। अब चाहे जिंदगी मना कर दिया ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी चलते हैं है। दीपू की दुकान। सर्विस का सामान खरीद लेते हैं। जिंदगी हम छिप छिपाए, देखते हैं सामान यहीं से शॉप है, यहीं को ले लिया। ऐसी जी छिप छिपाए, ऐसी जी आज के हैं दुकान क्लिच केवल ऑयल का डिब्बा। कैस्ट्रॉल का और एचपी का कितने का है? कितने का है? और एचपी का 180 रुपये का। ये लो क्लच केबल चाहिए थी ना, देख लगी क्लच केबल। ओरिजिनल है? ओरिजिनल चाहिए, ओरिजिनल मिल जाएगी। ओरिजिनल कितने की और ये कितने की है? ये तो 60 रुपये की है। ओरिजिनल अच्छा ये देखो इसमें मैं क्या जानू, मिस्त्री जानेगा वो तो। ऐसा होता है, ओरिजिनल वापस नहीं होती। मैं क्या मिस्त्री जानेगा गल्फ ले लो, कैस्ट्रॉल सब ब्रांडेड ऑयल है। गोल्फ वाला कितने का है? 310 रुपये का है। ये ले लो 300 रुपये का है। एचपी का ज़्यादा चल रहा है और जो कैस्ट्रॉल का चल रहा है। अच्छा ये बेकार है, ये महंगी ब्रांड बेच रहे हैं। एचपी तो लोकल ब्रांड है। और स्टैंड, डबल स्टैंड कितने रुपए का है? डबल स्टैंड होगा 230 के आसपास होगा। स्टार स्पोर्ट का ही है जे? नहीं लगा तो वापस आएगा। अरे भैया लगेगा, डेफिनेट लगेगा। ऑयल को डिब्बा तो दो, ऑयल के बिना क्या है? ये ले लो, कर लो आप। कितने बताया एचपी? अगर एचपी सही होता तो महंगा नहीं बिकता क्या भाई साहब?
ऐसी चीज ये पावर है, ये कितने का है पावर वाला? ये तो 400 का है। ये ले आओ। ये 900 ml है। ये ले। ये भी 900 ये 900 ये ले। तो यही वाला निकाल। चलो फॉर्म बाद में ले जाऊंगा, नहीं तो क्या रुपये की है वैसे? 20-30 रुपये तक की हो यही जोड़ के बता दो, सही सही लगाना। और यार। और इसका सामान तो दो, और क्या लेना है इसका? नट बोल्ट और ये स्प्रिंग वगैरह। स्प्रिंग थोड़ी ना आती है इसमें, आपकी खुल के लग जाएगी वो स्प्रिंग। उसमें नहीं है। नहीं है तो फिर अलग से पैसे लगेंगे इसके। अरे तो स्प्रिंग तो दे दो भाई, अलग से लगा लिया। जो स्टैंड ही नहीं लगेगा तो अलग से क्या करेंगे फिर? और मुझे बोल्ट बोल्ट नहीं लगते इसमें, पिन लगती है ये वाली। वही दो, पिन दे दो। तो इसमें तो होगी नहीं। नहीं होगी तो वापस करना तो दे दो। बिल्कुल वाला ऑयल ऑयल में कोई कमी ना है, तुमने जो बताया हुआ वो गलत ऑयल है। वो तुम देख ली और रेस्पॉन्स देख ली अपनी गाड़ी को डलवी। कैस्टर ऑयल ही वैसे ज़्यादा चलता है। वो फसल ऑयल है HP जे वाला भी पतला, जे भी तो ये भी गल्फ ऑयल है। ये लोकल ब्रांड है थोड़ी ना, बहुत पुरानी ब्रांड है ये। जे भी 20-40 है, जे भी 20-40 है। हाँ 30-40 सीट पड़ता है इसमें, ग्रेड होती है। अब सही सही पैसे लगाओ, कितने का है सामान सब? भैया सही लगाएंगे, आप ट्राई कर लेंगे। ट्राई करते तो यहाँ थे। 630 रुपये हो गए।